वेलकम टू माय किचन शुगर स्पाइस। मैं हूं नीना मल्होत्रा। आज मैं आपको कुछ दूसरी तरह से बैंगन का भरता बनाना बताऊंगी। अगर आपको ये मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। बेल बटन को हिट करिए ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बैंगन का भरता। बैंगन का भरता बनाने के लिए हमें चाहिए तेल, एक बड़ा बैंगन, थोड़ा सा धनिया पत्ता, 3-4 हरी मिर्च, टमाटर, 3-4 प्याज, अदरक और कुछ कलियां लहसुन की। अब बैंगन को लेकर के उसमें आप चाकू से इस तरह से बीच बीच में चीरे लगा दीजिए ताकि अच्छी तरह बैंगन भुन जाए। और ये जो लहसुन है इनको इन्हीं चीरों के अंदर एक एक करके लगा दीजिए। देखिए इस तरह से करके जहाँ जहाँ हमने चाकू से चीरा लगाया है वहाँ वहाँ हम ये लहसुन की कलियों को ऐसे अंदर तक लगा देंगे ताकि वो भी अच्छी तरह से बैंगन के साथ भुन जाएंगे। अभी गैस को ऑन करके ये बैंगन हम लोग इसके ऊपर भुनने के लिए रख देंगे। साथ ही साथ इस बैंगन के ये टमाटर को भी हम इसी के साथ ऐसे रोस्ट होने के लिए रख देंगे। देखिए मैंने मिर्चे को भी इसी तरह रोस्ट कर लिया है। ये बैंगन मेरा भुन के तैयार हो गया है और ये मेरे टमाटर भी भुन के तैयार हो गए हैं। अब ये बैंगन को आप इसी तरह अच्छी तरह से छील लीजिए। चाहे तो थोड़ा सा ठंडा पानी हाथ में लगा करके बैंगन को छील के उसका पल्प निकाल लीजिए। इसी तरह आप टमाटर को भी छील के उसका पल्प निकाल लीजिए। अब ये देखिए बैंगन का पल्प मैंने निकाल लिया है। इसी तरह टमाटर को भी मैंने ऊपर से धो के अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। और ये मेरे रोस्ट करे हुए मिर्चें हैं जिनको हमें महीन महीन काटना है। अब देखिए ये कढ़ाई मैंने गरम कर ली है और इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल डालने की हमको ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने सब चीज़ें पहले रोस्ट कर रखी हैं। अब ये तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा ये अदरक जो हमने काट के रखा था ये डालेंगे। थोड़ा सा लहसुन और डालेंगे। लहसुन आपकी इच्छा के ऊपर है क्योंकि अभी बैंगन को भूनते समय भी हमने उसमें लहसुन को लगाया था। और अब इस तेल में हम थोड़ा सा प्याज डालेंगे। अब ये देखिए प्याज अच्छे से लाल हो गया है। अब हम इसमें जो हमने टमाटर रोस्ट करा हुआ था ये हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको भी थोड़ा सा चला देंगे। और अब ये जो बैंगन हमने भून के रखा था इसको भी हम इसी के अंदर मिला देंगे। और ये जो हरी मिर्चा हमने रोस्ट करके रखी है ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे। इसको अच्छे से चला देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा लाल मिर्च डाल देंगे क्योंकि हम हरी मिर्च डाल चुके हैं, इसलिए थोड़ी लाल मिर्च कम रखिए। और नमक अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल के इसको थोड़ी देर भुनने देते हैं। अब ये देखिए हमारा बैंगन भूनकर तैयार हो गया है। अब आप इसको इस सर्विंग प्लेट में निकाल लीजिए। और अब देखिए ये हमारा बैंगन का भरता बनकर तैयार हो गया है। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।